ये अंगूठे जितना छोटा सा गैजेट आपके बहुत काम आ सकता है। अगर आप एक इंट्रोवर्ट हो जिसे किसी को भी रैंडमली फोटो क्लिक करने के लिए बोलने में शर्म आती है, या फिर आप एक सोलो ट्रैवलर हो जो काफी टाइम अकेले ही ट्रैवल करता है, या फिर चाहे आप एक कंटेंट क्रिएटर हो, तो ये सिर्फ 200 रुपीज में आने वाला गैजेट आपके बहुत काम आ सकता है। तो बस इस डिवाइस को अपने फोन के ब्लूटूथ से कनेक्ट करो और कहीं भी अपने फोन को इस तरह से रख दो। अब सिंगल बटन क्लिक करने पर आपकी फोटो या वीडियो स्टार्ट हो जाएगी। इस डिवाइस में हमें दो बटन देखने मिलते हैं। इस बड़े बटन पर क्लिक करने पर फोटो कैप्चर हो जाती है और छोटे बटन पर क्लिक करने से वीडियो स्टार्ट हो जाती है। मुझे तो ये गैजेट काफी सही लगा। तो शेयर कर दो इस रील को अपने उन दोस्तों के साथ में जिसे ये प्रोडक्ट जरूर बाय करना चाहिए।